Hello students, today we will start a definition of unit field and some theorem on field. First, we define definition of unit. Okay. If R is a ring with identity या unity 1, ठीक है, A belongs to R is called unit or invertible, multiplicative invertible, if there exist B belongs to R such that AB equal to 1 equal to BA. If R is a ring with the identity 1, A is called unit or invertible, multiplicative invertible, if there exist B belongs to R such that AB equal to 1 equal to BA. Also we write B equal to A inverse. For example, first example beta, we set of integers. R is a ring ki hai beta, set of integer. Okay, you know set of integer is a ring. Okay, identity 1. So we find unit. 1 and minus 1 ki ho gaye beta unit. A 1 te minus 1 ki hai units hai kis de beta ring R de, because 1 into 1 this one equal to 1, minus 1 into minus 1 equal to 1. Okay, condition is true. But 2 is not unit. Kyo nahi hai unit beta? 2 into 1 by 2. Because AB, A is, 2 is belongs to R because set of integer, but 1 by 2 does not belongs to R. So beta, this is not possible because 1 by 2 does not belongs to R. So we say 2, 3, 4, this one is only 2 units. Kere kere beta 1 and minus 1. Jina the inverse ki kar rahe beta exist kar rahe. Second, Z5. 0, 1, 2, 3, 4. Is the which beta F clear? This one is a ring. Okay. With the identity 1. Okay. Each non-zero element, every non-zero element unit exists. Because 1 multiplicative modulo 1, 1. Okay. 2 multiplicative modulo 3, sorry, 5. This one is also 1 because 2 into 3 is 6, divide by 5 remainder is 1. Okay. And 3 and 4. Okay, beta. 16 divided by 5 remainder 3. Okay, beta. Example third, Z8. 0, 1. So is the which every non-zero element 1, 2, 3, 4. Apalavi ki mil gaye beta units in Z5. In Z8, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. In this case, only beta apalavi kere kere element hai jinhe units mil rahe 1, 3, 5, 7. Dekho beta 1. Okay. And 3. 9 divided by 8, 1. 5 divided by 3, 1. 7 1. Okay, beta. So 1, 3, 5, 7 ki aage units. And 0, 2, 4, 6 has no unit in Z6. So beta, apalavi kere kere unit aage beta 1, 3, 5, 7. Okay. Next beta. Apa definition pan lagya field. We define field. Definition of field beta. Okay. Beta wo field the definition padni hai. A ring R with at least two elements. A ring R
हैज एट लीस्ट, बेटा मिनिमम कितने एलिमेंट होने, एट लीस्ट टू एलिमेंट्स, इज कॉल्ड फील्ड इफ नंबर वन, इफ नंबर वन बेटा इट इज कॉमोटेटिव, इट इज कॉमोटेटिव, क्या होना चाहिए बेटा कॉमोटेटिव, ओके। सेकंड हैज यूनिटी या आइडेंटिटी, यूनिटी वन आइडेंटिटी बेटा। थर्ड बेटा एवरी नॉन जीरो एलिमेंट, एवरी नॉन जीरो, जो भी आर दे विच नॉन जीरो एलिमेंट है बेटा इज इनवर्टिबल, इज मल्टीप्लीकेटिव इनवर्स जा हैज ए यूनिट। बेटा हर एक एलिमेंट का अपन की मिलना चाहिए यूनिट, मीन्स ईच एलिमेंट का अपन मल्टीप्लीकेटिव इनवर्स मिलना चाहिए, सो इज कॉल्ड फील्ड। बेटा फॉर एग्जाम्पल सेट ऑफ रैशनल नंबर, अपन की रखना है बेटा सेट ऑफ रैशनल नंबर्स, ओके रैशनल नंबर्स, यू नो दिस वन इज ए कॉमोटेटिव प्रॉपर्टी सेटिस्फाई कर दें। सेकेंड आइडेंटिटी वन, थर्ड एवरी नॉन जीरो एलिमेंट उन्होंने इनवर्स की करेगा बेटा एग्जिस्ट करेगा, जिम्मे टू इनवर्स वन बाय टू, वन बाय टू इज ऑल्सो रैशनल नंबर, सो एवरी एलिमेंट इनवर्स की करता बेटा एग्जिस्ट करता है, सो वी से एग्जाम्पल सेट ऑफ रैशनल नंबर। सो फर्स्ट थ्योरम एवरी फील्ड इज एन इंटीग्रल डोमेन, बेटा अपने की प्रूव करना है फर्स्ट थ्योरम, एवरी फील्ड प्रूव दैट एवरी फील्ड इज एन इंटीग्रल डोमेन, बट कन्वर्स मे नॉट ट्रू, ठीक है बेटा कन्वर्स मे नॉट ट्रू। फर्स्ट बेटा डेफिनेशन ऑफ इंटीग्रल डोमेन, अपन फील्ड फील्ड की डेफिनेशन पी है बेटा, इंटीग्रल डोमेन की सी पुत्ता आपके लगे, इंटीग्रल डोमेन की डेफिनेशन की सी बेटा, नंबर वन रिंग, नंबर वन रिंग आर इज कॉल्ड इंटीग्रल डोमेन इफ नंबर वन कॉमोटेटिव has identity, has unity या identity, number thing without zero divisor, okay बेटा। बेटा अपन की क्या field क्या हुआ है, field field दे विच बेटा commutative ring, commutative has a unity, so बेटा one condition only prove without zero divisor, की है बेटा proof, let R अपने की रख रहे इज फील्ड, सो आर की हो गया कॉमोटेटिव विद आइडेंटिटी या यूनिटी, ठीक है। टू प्रूव की प्रूव करना है बेटा अपने, टू प्रूव आर इज विदाउट जीरो डिवाइजर, ओके बेटा अपने की प्रूव करना है विदाउट जीरो डिवाइजर, ओके बेटा। सो बेटा अपन के विदाउट जीरो डिवाइजर शो करना है बेटा, लेट ए बी बिलोंग्स टू आर, लेट बेटा अपने के एवरी नॉन जीरो एलिमेंट इन फील्ड, एवरी नॉन जीरो एलिमेंट इज इनवर्टिबल, एवरी नॉन जीरो हर एक जीरो नॉन जीरो एलिमेंट का इनवर्स की करता है, लेट ए नॉट इक्वल टू जीरो, सो ए इनवर्स एग्जिस्ट बिकॉज बाय डेफिनेशन ऑफ फील्ड बेटा एवरी नॉन जीरो एलिमेंट द इनवर्स, इनवर्स मीन ए इनवर्स की कर रहा है बेटा उसका एग्जिस्ट कर रहा है, ओके। ए बी इक्वल टू जीरो, टू प्रूव की प्रूव करना है बेटा ए इक्वल टू जीरो और बी इक्वल टू जीरो, बिकॉज विदाउट जीरो ट्वाइस की डेफिनेशन की है बेटा ए बी इक्वल टू जीरो, टू प्रूव बेटा ए जीरो और बी जीरो, देन ए बी इक्वल टू जीरो, सो ए इनवर्स भी बेटा ए बी, ए ते बी किस बिलोंग करते हैं आर, सो ए बी भी किस बिलोंग करते हैं, प्रोडक्ट भी किस बिलोंग करेगा आर, बिकॉज आर इज ए रिंग,
क्लोजर प्रॉपर्टी। सो बेटा ए इनवर्स ना मल्टीप्लाई कर दो बोथ साइड, ए इनवर्स जीरो। सो ए इनवर्स ए बी, बिकॉज बाय एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, बिकॉज आर की दिता बेटा अपन रिंग, सो दिस इंप्लाइज बी इक्वल टू जीरो। सिमिलरली इफ बी नॉन जीरो देन वी गेट ए इक्वल टू जीरो। सो वी प्रूव इफ एवरी फील्ड इज एन इंटीग्रल डोमेन, इफ आर इज फील्ड कॉमोटेटिव यूनिटी। सिर्फ इंटीग्रल डोमेन वास्ते की प्रूव करना गया विदाउट जीरो डिवाइस। सो ए बी बिलोंग्स टू आर, लेट ए नॉट इक्वल टू जीरो कंसिडर कर लिया, देन ए इनवर्स एग्जिस्ट। ए बी इक्वल टू जीरो अपने की प्रूव करना है, ए इक्वल टू जीरो क्यों, डेफिनेशन ऑफ किस दिया पुत्र इंटीग्रल डोमेन। सो ए बी इक्वल टू जीरो, ए इनवर्स मल्टीप्लाई करता बेटा ए, ए इनवर्स ए बी इक्वल टू जीरो, वी हैव बी इक्वल टू जीरो। सो बेटा इफ बी नॉट इक्वल टू जीरो वी गेट ए इक्वल टू जीरो। कन्वर्स वी कंसीडर बेटा, इन कन्वर्स सेट ऑफ इंटीजर बेटा अपने की कंसीडर कर लिया सेट ऑफ इंटीजर। कन्वर्सली लेट आर किया बेटा सेट ऑफ इंटीजर, ओके बेटा अपन की गिवन है इंटीग्रल डोमेन, क्लियर है बेटा जरा इंटीजर है बेटा इंटीग्रल डोमेन की कंडीशन की कर रहा है बेटा सैटिस्फाई कर रहा है। मेरे लास्ट वीडियो के बेटा इंटीग्रल डोमेन दी विच विद डेफिनेशन विद एग्जांपल कराई सी बेटा, यू सी आर इज ए सेट ऑफ इंटीजर। सो क्लियर है इंटीग्रल डोमेन, बट अपने की क्या सी फील्ड दे विच बेटा नॉट सेट ऑफ इंटीजर नॉट ए फील्ड। रीजन बेटा एवरी नॉन जीरो एलिमेंट इज इनवर्टिबल, जिवें टू टू इज इंटीजर बट 1 by 2 is the multiplicative inverse not exist because set of integer. So R is not a field. Next theorem beta. Next theorem ki hai beta apan prove that a finite second theorem beta. A finite theorem second. A finite prove that a finite commutative ring, a finite commutative ring without zero divisor, ring without zero divisor is filled. Beta apne prove karna hai. Finite commutative ring without zero divisor is a field. Okay. A finite commutative ring without zero divisor is a field. Let R is a finite commutative ring without zero divisor. Having n element, let अपने R की consider कर ले बेटा finite commutative ring without zero divisor having n element, अपने बेटा n elements consider कर ले, let R equal to a1, a2 up to an, बेटा क्लियर है सारे सारे एलिमेंट डिफरेंट होंगे बिकॉज वी कंसीडर एन एलिमेंट्स, सो ए वन ए टू ए एन ऑल्स आर डिफरेंट। ओके बेटा टू प्रूफ अपने की प्रूफ करना है बेटा आर इज फील्ड, बेटा फील्ड की कंडीशन की सी, नंबर वन कॉमोटेटिव, ओके आइडेंटिटी कॉमोटेटिव गिवन है, सो टू प्रूफ R has unity and third condition ki si beta every non-zero elements invertible,
हर एक नॉन जीरो एलिमेंट का अपन की मिलना चाहिए बेटा मल्टीप्लीकेटिव इनवर्स एग्जिस्ट होना चाहिए ओके एवरी नॉन जीरो एलिमेंट एंड आर ए यूनिटी फील्ड वास्ते बेटा कॉमट थ्री कंडीशन कॉमटेटिव यूनिटी एंड एवरी नॉन जीरो एलिमेंट इनवर्टिव मल्टीप्लीकेटिव इनवर्स एग्जिस्ट लेट मैं एक ए एलिमेंट कंसीडर कर लिया बिलोंग्स टू आर A not equal to 0, A belongs to R. मैं एक A element रख रहा हूँ, non zero है, belongs to R. Okay. बेटा A1 भी R से belong करता है, so A A1, A A2, and similarly बेटा A2 भी R से है, A N भी R से है, so A1, A A1, A A2, A A N, all belongs to R. Reason. By closure property R की है बेटा ring. So closure property under multiplication A belongs to R, A1, A2, AR, so all belongs to R. Okay, clear? To prove all elements are different. मैं की prove करने हैं सारे elements की हैं बेटा different हैं. If possible मैं consider कर ले बेटा two element A, AI. A A J इस चो टू एलिमेंट कंसीडर कर ओके A A I माइनस A J इक्वल टू जीरो बट A नॉट इक्वल टू जीरो सो A I माइनस A J इक्वल टू जीरो A I इक्वल टू A J बट गिवन ऑर्डर ऑफ आर कितना सी बेटा एंड ऑल एलिमेंट्स आर डिफरेंट क्यों A I A J किस चो बिलोंग कर दे बेटा दिस वन A वन A टू A N सो बिक देखो बेटा ए वन इस चीज लेता है बेटा ए टू है सो ऑल एलिमेंट्स आर डिफरेंट सो ए आई इक्वल टू ए जे नॉट पॉसिबल सो बेटा ऑल एलिमेंट्स आर डिफरेंट ये सारे एलिमेंट डिफरेंट है बेटा एक देखो बेटा ए वी आर च बिलोंग करता है ए वी आर च बिलोंग करता है पर नंबर ऑफ एलिमेंट कितने बेटा एन ए वी आर च बेटा दिस वन आल्सो बिलोंग्स टू आर सो ऑल एलिमेंट्स किन्ने टोटल एन एलिमेंट्स तक क्लियर है पुत्र जरा ए एलिमेंट बिलोंग्स टू आर है वन एलिमेंट इक्वल टू जरा ए है बेटा बिलोंग्स टू आर इक्वल टू ए वन या ए ए टू या ए ए एन एनी वन एलिमेंट दे की होएगा इक्वल होएगा लेट ए ए आई इक्वल टू ए ओके बेटा पॉइंट क्लियर है बेटा बिकॉज देखो ए बिलोंग्स टू आर क्लियर है बेटा जे ए आर दे विच बिलोंग करता था एलिमेंट्स ता ही है बेटा आर दे विच सो क्लियर है ए इन्ना दे विचो एक एलिमेंट होएगा सो ए ए आई इक्वल टू ए लेट मैं बी रख ले बेटा आर दे विच ते बी की है नॉट इक्वल टू जीरो कंसीडर अपने की प्रूव करना बेटा फर्स्ट ए प्रूव करना है आर हैज ए यूनिटी बेटा यूनिटी दी डेफिनेशन की सी आइडेंटिटी दी बेटा अपने वे की सी पुत्र आइडेंटिटी दी कंडी डेफिनेशन की सी आइडेंटिटी अपन प्रूव कर दे दिस वन इज द आइडेंटिटी तो अपने ही अंदर से ना a into 1 equal to a b into 1 equal to b v से 1 इज आइडेंटिटी ओके b belongs to r then any one element from this क्योंकि टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने बेटा n सो b भी r दे विच है तन एक्चुअली एनी एलिमेंट a a j किस दे इक्वल आ गया बेटा बी दे इक्वल है कोई ना जो वन एलिमेंट ए ए आई जी बेस पे दे इक्वल आ गया ए ए जे किस दे इक्वल आ गया बी ओके बेटा कॉमोटेटिव प्रॉपर्टी है बिकॉज अपन गिवन है दिस वन कॉमोटेटिव सो वी राइट ए जे बिकॉज जिवें ए ए ए वन लिखे मैं की लिख सकता ए वन ए ए टू ए ए एन ए सो वी राइट दिस ओके ए ए जे इक्वल टू बी ए जे ओके क्लियर अपने प्रूव करना भी अपन वे आइडेंटिटी एग्जिस्ट कर रही है आइडेंटिटी वास्ते बेटा हमें ये शो करना पड़ेगा सो फर्स्ट वी राइट ठीक है अपने शो को टू प्रूव एआई की है पुत्र आइडेंटिटी प्रूव करना क्या हो रहा है किस एक के नाम बेटा एआई बी ओके एआई बी वी राइट एआई ओके ए ए जे बिकॉज बी इज इक्वल टू ए ए जे AI A A J because associative property hold in ring. Okay, beta A J A I A
AIA, this one equal to A. AAG. AAG किसने इक्वल है पुत्र? B. So we have AIB equal to B इक्वल आ गया. Okay. AIB किसने इक्वल आ गया बेटा? B. Similarly, BAI. So बेटा AIB, this one equal to B. So we write BAI. Okay. So बेटा you see AAI equal to A. Okay. AAI equal to A. BAI equal to B. So clear है बेटा AI की होगी identity. According to definition, identity A into 1 equal to A, B into 1 equal to 1, B, C into 1 equal to C, then 1 is identity. So we prove AI, AAI equal to A, BAI equal to A. So AI की होगी बेटा आपका लगे identity. So we prove भी ए आई की आगे बेटा आप पहले आइडेंटिटी की करके बेटा इज दी एग्जिस्ट करके. ओके सो नेक्स्ट हूँ ए आई आइडेंटिटी एग्जिस्ट करके बेटा सो लेट ए आई इक्वल टू वन. ओके दिस वन बिलोंग्स टू ए आई बिलोंग्स टू आर. फिर अगेन ऑल एलिमेंट ऑफ दिस बिलोंग्स टू आर, वन बिलोंग्स टू आर. सो एनी वन एलिमेंट इन दिस सेट इक्वल टू वन, ए ए के इक्वल टू वन. ए की सी बेटा नॉन जीरो एलिमेंट, सो द इनवर्स कितना आ गया बेटा ए के. सो एवरी नॉन जीरो एलिमेंट बी, बी द इनवर्स आ गया बेटा. सो एवरी नॉन जीरो एलिमेंट कोई भी अपा कंसीडर कराएंगे उस द इनवर्स की कर रहा है बेटा एग्जिस्ट कर रहे. सो यूनिटी भी आ गई बेटा एवरी नॉन जीरो एलिमेंट इनवर्स एग्जिस्ट. सो वी से फाइनाइट कमोटेटिव रिंग विदाउट जीरो डिवाइजर इज ए फील्ड. सो बेटा इज द एक इंपॉर्टेंट पॉइंट. सो वी से एवरी इंटीग्रल डोमेन. सो आप की कह सकते हैं बेटा एवरी फाइनाइट. सो वी से एवरी फाइनाइट इंटीग्रल डोमेन, एवरी फाइनाइट इंटीग्रल डोमेन इज फील्ड. क्यों बेटा? इन डेफिनेशन ऑफ इंटीग्रल डोमेन की इसी बुत नंबर वन कॉमोटेटिव रिंग, सेकेंड आइडेंटिटी, थर्ड विदाउट जीरो डिवाइजर. सो आइडेंटिटी एग्जिस्ट देन वी से दिस वन इज ए फील्ड. सो बेटा सो वी प्रूव एवरी फाइनाइट इंटीग्रल डोमेन इज फील्ड. So beta, thank you very much. Next video we discuss division ring characteristics of ring. Thank you very much beta.